क्या आप लोगों ने सोचा है कि मरे हुए शव से आवाज़ कैसे आती है? देखिए, पुराने ज़माने में जब कोई मरता था तो उस लाश को बाहर फेंक दिया जाता था और उस लाश में बैक्टीरिया समा जाते थे, जिसके कारण वह फूलने लगता था और उसमें गैस बनने लगती थी और वो गैस शरीर के अंदर इतनी ज़्यादा हो जाती थी, जिससे वह गैस गले के माध्यम से निकलने लगती थी। और जब वो गैस निकलती थी गले के माध्यम से तो वह गिड़गिड़ाने तथा चीखने जैसे आवाज़ें निकलती थी और यहीं से लोग समझने लगे कि वहाँ पे भूत है, उस शरीर के अंदर आत्मा प्रवेश कर चुका है। आप लोगों से हमारी एक प्रश्न है, कृपया आप में ये बताने का प्रयास करें कि भूत होते हैं या नहीं।